दोस्तों, एक लड़की और एक लड़का दोनों एक साथ सोए हुए थे। तभी लड़की जाग जाती है और अपना हाथ लड़के के हाथ से छुड़ाकर अपने काम के लिए चली जाती है। लड़की जाकर कुर्सी पर बैठ जाती है, लाइट चालू कर लेती है और कंप्यूटर पर काम करने लगती है। इधर लड़का भी जाग जाता है और लड़की को देखने लगता है। वह मन ही मन सोचने लगता है कि कितनी अच्छी लड़की है जो मेरा काम करने चली गई। उधर लड़की जल्दी जल्दी काम कर रही थी। काम खत्म करके वह फाइल रखती है और फिर लड़के के पास सोने के लिए चली जाती है। तभी लड़का लड़की को पकड़कर पूछता है, काम खत्म हो गया? लड़की बोलती है, नहीं, थोड़ा काम बचा है, वह मैं सुबह खत्म कर दूंगी। तभी लड़का लड़की को अच्छे से पकड़कर सोने लगता है। लड़की भी कहती है, हाँ, ऐसे ही सोना अच्छा लग रहा है। फिर लड़का लड़की के सिर पर हाथ रखकर सो जाता है। जब सुबह होती है तो लड़का खाना खाने के लिए चला जाता है और कुर्सी पर जाकर बैठ जाता है। तभी एक लड़की उससे कहती है, तुम ये खाना नहीं खाओगे? यह सुनकर सारी लड़कियां उस लड़की को देखने लगती हैं। लड़का कहता है, मैं तो यही खाना खाऊंगा। तभी लड़की चिल्लाने लगती है और लड़का वहाँ से चला जाता है। वहीं पर एक लड़की कहती है, तुमने लड़के को क्यों भगा दिया? उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? तभी वह लड़की गुस्से में बोलती है, मुझे वह लड़का पसंद नहीं है। फिर वह चिल्लाते चिल्लाते एक कमरे में जाती है। कमरे में जाकर देखती है कि वहाँ एक लड़की सो रही है। वह उसे जगाने ही वाली होती है। तभी देखती है कि उस लड़की की तबीयत खराब है।